तो ये ट्रैक्टर 375 मॉडल मेरा ख्याल है ये। ठीक है, ट्रैक्टर के पहले आप कंडीशन देखें। मैं आपको क्लच के बारे में एक बड़ी मालूमात देना चाहता हूँ, और उसमें से आपका जितना पैसा लगाया होता है सब ज़ाया हो जाता है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम। देखें ये शीशे का हाल, बैरंग क्लच बैरंग की आवाज़ सुन रहे हैं आप। आज है मुझे हाथ पे ये महसूस हो रहा है, ये पिने ठोक के डाली हैं ये वाली, ये मूव करता है ना ऐसे नीचे। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ इकबाल मलिक और दोस्तों क्या हाल है, ठीक है आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो दोस्तों बात ये है कि आज हमने खोला है एक 375 ट्रैक्टर का क्लच, तो उसके बारे में थोड़ी सी मालूमात थी। मैंने कहा चले आपसे शेयर कर लें। अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर नहीं तो जैसे आपकी मर्ज़ी। तो असल बात ये होती है कि क्लच जब भी आप करवाते हैं उसमें ऐसी प्रॉब्लमें होती हैं छोटी छोटी, जिसकी वजह से आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। तो मैंने सोचा कि आपसे डिस्कस कर लें, ठीक है। बैक कैम पे जाने से पहले आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, और चलते हैं बैक कैम पे। मैं आपको इस ट्रैक्टर का विज़िट करवाता हूँ और मॉडल दिखाता हूँ, और देख रहे हैं कि कौन सी प्रॉब्लम है जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, ठीक है। तो चलते हैं जनाब बैक कैम पे। तो ये ट्रैक्टर 375 मॉडल मेरा ख्याल है ये कोई 92 93 95 होगा, ठीक है। ट्रैक्टर के पहले आप कंडीशन देखें। मैं आपको क्लच के बारे में एक बड़ी मालूमात देना चाहता हूँ। ये बाद लोग बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं जिस वजह से ये प्रॉब्लम आ जाती है, और उसमें से आपका जितना पैसा लगाया होता है सब ज़ाया हो जाता है। तो मैंने कहा चलें ये मालूमात मेरे सामने आई है तो मैं आपसे भी शेयर कर लूँ ये नुक्स। तो मैं आपको जनाब ये ट्रैक्टर देख सकते हैं आप, ये इसकी सूरत हाल है। सबसे पहले ये टिक्की लीक है इसकी, ठीक है। ये हमने इसको चेंज करेंगे या इसको बंद करेंगे, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम। देखें ये शीशे का हाल क्या किया हुआ है इसने, ठीक है। तो ये बैरंग क्लच बैरंग की आवाज़ सुन रहे हैं आप, ये भी ख़राब है, इसको भी चेंज करेंगे, ठीक है। तो इसको खोला था, क्लच काम नहीं कर रहा था। एक तो ट्रैक्टर रुकता नहीं था, दूसरा ये ज़ोर भी नहीं लगाता था। अच्छा, बाज़ दफ़ा होता है कि ट्रैक्टर का अगर फिंगर प्लेट में कोई प्रॉब्लम आती है तो ट्रैक्टर ज़ोर लगाता है, तो बाज़ दफ़ा जब क्लच प्लेट ख़त्म हो जाती है तो ट्रैक्टर जो है वो ज़ोर नहीं लगाता लेकिन रुक जाता है, ठीक है। तो इसमें ये दोनों प्रॉब्लम थी कि ये ट्रैक्टर एक तो ज़ोर नहीं लगाता था, दूसरी बात ये क्लच दबाने से रुकता भी नहीं था। तो ये दोनों प्रॉब्लम एक साथ क्यों आई हैं इसकी, ये मैं आपसे शेयर करना चाहता था। तो चलते हैं, मैं आपको ज़रा चेक करवाता हूँ कि प्रॉब्लम क्या थी। ट्रैक्टर आपने विज़िट किया है, ट्रैक्टर आपने देखा है, ठीक है। परकन का ये ट्रैक्टर है, ट्राली पे ये चलता है। तो चले मैं पहले आपको दिखाता हूँ कि ये मसला इसमें क्यों आया है। तो ये जनाब इसकी प्रेशर प्लेट पड़ी है, ठीक है। पहले मैं ये दिखाता हूँ कि आपको इसकी क्लच प्लेट, ये क्लच प्लेट के लेदर जो है नो नैन लगे हैं, ये आप देख सकते हैं। अच्छा, लेदर जब भी लगाने हैं, ये लेदर लगवाने हैं आपने, ये तार वाले इसको लेदर बोलते हैं, शायद आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है। इस लेदर से ये होता है कि ट्रैक्टर क्लच प्लेट स्लिप ट्रैक्टर कम मारता है, ठीक है, ज़ोर ठीक लगाता है ट्रैक्टर। अगर ये स्लिप मारेगी क्लच प्लेट तो होगा ये कि ये ट्रैक्टर जो है ये लेदर साड़ देगा, बहुत जल्दी क्लच ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो लेदर ये लगवाने हैं इसके, ठीक है। दूसरा मसला ये है कि ये पीटीओ है, ये ट्रैक्टर ट्राले पे चलता है, इसको इसकी ज़रूरत नहीं है, ये जैसी तैसी है बस, ठीक है, ठीक है। प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, ठीक है। ये आप देख लें जनाब, इसका पूरा सिस्टम पड़ा है, नीचे फ्राई व्हील है इसका, ठीक है। तो पहले मैं ये चेक कराऊँ आपको कि काम इसका क्या क्या करवाना। वो मैंने आपको बताया उधर कि वो टिक्की को मैजिक लगानी है और वो लीक बंद करनी। तो ये चेक करें जी, आपको फ्राई व्हील कितना कटा हुआ है, शायद आपको ये नज़र आ जाए। मुझे हाथ पे ये महसूस हो रहा है, ये देखिए, ठीक है। इतना ये डाउन हो गया फ्राई व्हील। तो इन्होंने आज तक इसको टूल नहीं लगवाया। क्लच प्लेट डालते हैं, 6 माह बाद फिर चेंज कर लेते हैं। तो पहला नक्स तो ये था कि ये इन्होंने टूल लगवा के इसको बिल्कुल एक्वल इसका फेस नहीं करवाया। जब भी फेस करवाना है तो इसका तरीकाकार ये होता है, कोई भी मैकेनिक अगर फेस करता है या आप करवाते हैं तो मैं तरीकाकार समझा देता हूँ आपको। कई दोस्त हैं जो मुझसे भी बेहतर जानते हैं, लेकिन मैं ये समझा देता हूँ आपको तरीकाकार कि जब भी फेस करवाना है तो आपने इस चीज़ को जब फेस करवाना है तो इसको भी साथ फेस होना चाहिए। जितना इसको डाउन करना है उतना ही ये डाउन हो जाए, ठीक है। डेप्थ में जितनी ये जाएगी उतनी इसको डेप्थ में जाना चाहिए, इसको भी डाउन हो जाना चाहिए, ठीक है। ये इसका तरीकाकार होता है इसको फ्राई व्हील को फेस करवाने का, ठीक है। तो फिर इंशाल्लाह इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आपका क्लच भी जो है वो बिल्कुल ट्रैक्टर धड़केगा नहीं और काम ठीक करेगा। दूसरी बात, ये प्रेशर प्लेट है। अच्छा, इसको भी जो है ना ये प्रॉब्लम है, मैं आपको हाथ से मुझे महसूस हो रहा है, आपको नहीं पता।
यहाँ से ये जो है ना ये ढेरी बनी हुई है सारी, कट नहीं है, ढेरी है यहाँ पे इसकी, ठीक है। जैसे ये सड़क में ब्रेकर बना होता है ना, ऐसे ऐसे ढेरी बनी हुई है इस पर, कट यहाँ पे इस पे आता है, ठीक है। या ये हाँ जहाँ ये ब्लैक है यहाँ कट आता है, ठीक है। तो ये लेदर चल चल के ये भी ख़राब होगी सारी प्लेट, प्रेशर प्लेट इसकी, ठीक है। चेक करवाते हैं, अगर काम देती है तो ठीक है, ना देती हुई तो फिर इसको तो बिल्कुल चेंज कर देंगे, इसका रिस्क नहीं लेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर इसको टूल लगना है तो ये कमज़ोर ना हो जाए यहाँ से, अगर यहाँ से ये प्रॉब्लम आती है तो फिर इसको इंशाल्लाह हम चेंज कर देंगे। ये प्रॉब्लम है इनकी, ठीक है, ये लाजमी करवा लिया करें। असल जो प्रॉब्लम है मैं वो आपको उससे शेयर करना चाहता था कि असल इसमें जो प्रॉब्लम आती है वो मैं बताता हूँ। अच्छा, हुआ यूँ है कि ये जो फिंगर है इनके, ये इन्होंने जिसने भी इसको पहले फ़िट किया मुझसे पहले, मुझे नहीं पता। अच्छा, ये पतरियों को अंदर उन्होंने इसको वेल्डिंग करवा के ना, ये जी पतरियाँ होती हैं, आठा हम इसको बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि ये 8 शेप का होता है, 8 हिस्से के शेप का होता है, ये 2 सुराख होते हैं, ये इसको हम इसको आठा भी बोलते हैं, ठीक है। ये पतरियाँ जो होती है फिंगर किट होती है, इसको हम बोलते हैं। ये फिंगर किट का इन्होंने किया क्या कि ये पतरियों के अंदर इन्होंने वेल्ड करवा दी है, किसी अच्छे इंसान ने किया वेल्ड, उन्होंने वेल्ड करके ये पिने ठोक के डाली हैं ये वाली। उसमें होता ही है कि ये बिल्कुल वर्क नहीं करता, इतना सख्त है कि आपकी सोच होगी, ठीक है ना। जब ये इसने काम करना यहाँ पे जाकर ये अंदर वर्क नहीं कर रहा, ठीक है, ये सिर्फ इतना अंदर जाके वर्क नहीं कर रहा। अच्छा, ये वर्क नहीं करेगा तो होगा क्या कि क्लच टाइट हो जाएगा, और इसकी वजह से ये स्प्रिंग जो इसके, ये स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग है, ठीक है, यहाँ पे ये फिट होते हैं। जब ये मूव करता है ना ऐसे नीचे क्लच दबाया जाता है तो ये स्प्रिंग नीचे दबाए जाते हैं, ठीक है। जब क्लच पे पैर आप उठाते हैं तो ये वापस आते हैं तो इस स्प्रिंगों पे लोड हट जाता है। अच्छा, होता ये था कि ये जो इन्होंने ये पिन्ने टाइट करके ठोक के इसके अंदर डाल दी थी, ठीक है। तो ये मूव नहीं करता था ऐसे ही ना, आप चेक कर लें, अभी भी नहीं कर रहा ये, हालांकि चल गया, इन्होंने क्लच प्लेट बिल्कुल फारग कर दी। ये इसको दबा के नीचे रखता था, ठीक है, जितना ये स्प्रिंग उठा सकते थे उठाते थे, बाकी ये उसको दबा के रखता था। ऐसे हो जाता था जैसे मतलब आप क्लच पे आधा पैर रखते हैं, ठीक है, क्लच के ऊपर आप पाँव रखते हैं, तो इतना फ़र्क ये डालता था। इस वजह से इसने क्लच प्लेट भी उड़ा दी, ठीक है। और इसकी जो ये आठा था, इसकी पतरी थी, ये टूट गई एक, ठीक है, वो मैंने चेंज करनी। अब ये यहाँ से निकल नहीं रहा है, पिन्ने मैंने निकाल दी हैं, क्योंकि इन्होंने इधर से अंदर ही वेल्ड करवा दिया था इस पतरी को, तो पिन्ने ठोक दी थी इसके अंदर। अब हुआ यूँ है कि ये जो इसके साथ तो वेल्ड हो नहीं सकता था, ये देगी है, ये लोहा है। जब लोहे से आप इसको लोहे के राड से इसको वेल्ड करते हैं, इसके अंदर तो वेल्ड होना नहीं था, इसने उखड़ जाना था। अब जितना माल उखड़ गया इसके साथ है वो इसको बाहर निकलने नहीं दे रहा है इसको, ठीक है। अब इसको अगर मैं सट से निकालता हूँ थोड़े की मदद से तो ये कन टूट जाएगा। अब इसका मैं हल सोचता हूँ क्या करना है, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि जब भी आपने इसको रिपेयर अव्वल तो पहली बात तो करवाना नहीं है, ये नहीं डाल देनी है। जब भी डालनी है ये किट होती है, ये नहीं डालनी हर सूरत पे, और इसमें प्ले नहीं होनी चाहिए। ये पिन्ने जो हैं इनके अंदर भी प्ले नहीं होनी चाहिए। ये जो फिंगर प्लेट है इसके में भी प्ले नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना, इसके अंदर भी, ठीक है। तो फिर इंशाल्लाह ये क्लच बिल्कुल ऐसा होगा जैसे मेरा एक दोस्त कहता होता 70 का होता है। तो ये जनाब मालूमात थी जो मैंने आपको दे दी है, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको जनाब शेयर कर दें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। ये 375 खड़ा है, तो ये जनाब इसकी सूरत हाल थी और मैंने आपको बता दिया जो जो इसका मामला था, क्योंकि ये इल्म है, हमारे पास जितना होता है हम आपसे शेयर करते रहते हैं। आपको चाहिए कि दूसरों के साथ शेयर करते रहें, ठीक है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इकबाल मलिक को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।